अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी। मैं मोहम्मद बिलाल अमान, तुसा दे पे यूट्यूब चैनल परदेसी मुंडा। क्या हाल है जी, ठीक हो? सेहत तबीयत ठीक है? मजाज शजाज ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल ठीक ठाक हाँ। है जगह ते करके एक ट्रैक्टर खुबा खला ते असां उधर जा रहे हैं ट्रैक्टर कढ़ावें ते जड़ी वो होसी वीडियो ते तुहाडे नाल जरूर शेयर करसा। ते तुसां थंबनेल ही देख गए तो सी के 660 640 ते तकरीबन 300-400 माण्हू सी गन्ना। आओ असां चलदे हैं उदाई ते वत तो नहीं इंशाल्लाह वीडियो ले वैने। अच्छा ये पहलू वाला मंगाया ने? हाँ है भाई जान गन्ना लोड होया खला ते अगों निकलदा नहीं पिया। ए टायर ही बैठे पैन, पिछला टायर भी बैठा पिया ते पिछे दा तुहानू माहौल विखांदे हां। टायर सारा भाई बैठा पिया। ओ भाई जान सामने कमान छलेने पैन है भाई और सारा भाई टायर बह गया। हेलो भांजे ए पे छोड़ नहीं एवढा को पैसा ये पिछ पेलू पिछे तो छिके से ते हमें टिकटॉक बनावनी है भाई बेटा गोट से
got my heart? Come to me and slow for me towards me, yeah. I'm following you, take me up into the sky. Take me up into the sky, the sky. You know what I want. You know that you got me. Yeah, you got my heart. Come to me and slow for me towards me, yeah. I'm following you, take me up into the sky. हाँ मतलब तेरा क्या हाल है? अकाल तो सुनी मानो। हेलो, ऐसे आओ। ऐसे लंबी देख ले। Take me up into the sky. मैंने तेरे ना लग तो देना। कान में दे सकते हो। नहीं कान सिर्फ कान में चुका रहना जाना रखना सिर्फ कान में चुका। हाल दे तरी हूँ के में हो बच्ची। अरे तो कुछ मैं हाल लगा ले लो। ठीक है। बात नहीं है। Take me up into the sky. अच्छा यार मैंने हुण तो दस तू के आखसे हाँ हुण दस के बना हुण इत्थे मेरे दस साढ़े यूट्यूब वाले भी दस सारा दसो सारी पूरी तो लोक वे दे पैर पूरा लोक पे वेदा और की यार ठीक हो है ठीक ठाक वो तू यार को माज भिड़ी है अच्छा वो साथ लग गई हो है अच्छा नहीं यार मैं आया ना तो मैंने पे देंगे जिवें साडा हुण घर है खुला ठीक है साडा वे घर खुला ते असा जिवें मर्जी करे ने रवा ते साडा तो कहीं तुड़ाई वे ना तो बाहर भाज सकदा वो अंदर ही ना थोड़ा बंद आई ते तुआन किस टाइम पता लगा मैं तकरीबन ये सवेरे कट देना अच्छा छुड़ाई नहीं ये हुण छुड़ाई जे वधी गई हुण कम कम राती 2 बजे छुड़ाए तो 2 बजे तो बाद हुण पीर तो शोदी इतना तो बर्दाश्त करे हुण किवें ना छुड़ाई के मेरे ख्याल के नहीं बांग है अच्छा ये डंगर भी खीने अच्छा तो ठीक आ वहां ते ओ किवें अल्लाह भला तर करे फदर आया ना ते खाने दी गड्डी आई खली गई अकरम मान ओ अकरम नु बेचांदा ने वापस छवेने पे बचा के गया बता दे पे दसने पे हुण मु बेहतर उनको घियो शो देतो ने देसी हूं ठीक देखो देसी शेती घियो सही खो देसी घियो देता हूं ठीक हुण बेहतर है बहुत बेहतर अब बेड़ा तू कैमरे ते कौन लुकदा और आ तू भी सलाम दुआ साडना कर ले रावा सीधा सलाम ले ले ते शक्ल विखा च ना विखा सा तो जितो भाई संद मैं पिछो आई बाद कौन ही तेन यूट्यूब वाले खाने पे भाई तो गल्ला कर सकते हो साड़ी खरीदी के मजाल है जरूरत है तो गल्ला करनियां होर अस कैन गल्ला करनियां देखो जा रहे हैं सामने नेट खेड़ा जा रहा है थोड़ा को नहीं नजर आना हम जा रहे हैं नेट ते राजा दराज क्या हाल है सुनदा ही नहीं ए थाई वदे नेट ते वेना पे तू हाल दे कुत्ती छोड़ आयो कुत्ती नु नाप के छोड़ आयो क्यों हाला
ना मारा शादा ना मुंह भज वैसिया ये तो नेट खेडे मैंने पहनते मैं नेट इतने वीडियो पे स्टॉप करे ना कि जड़ी ये नेट दी सूरत हाल होसी वो भरावां नाल जरूर शेयर करे ठीक हो गया बहुत शुक्रिया ठीक है तो ये मैं नेट वीडियो स्टॉप पर करे ना ये जड़ा नेट आ गया तो सभी 5 मिनट वेखनी तो मैंने दसेगी ठीक हो गया और तेरा काम कौन नहीं पियो है क्या ले आ वनो हर जगह आ वनो आ उठो रहो असद है ना और ता मैं लगा मैंने होने टाइम कौन काल टेक्स मैं लगा मैंने मैं वीडियो अपलोड करनी है जल्दी आओ ओए और ना सारे हार के लग गए ना ओए हमने ही बजो ओ स्कूटर खले और सार गया नहीं शुगल मेला होना रहना नहीं ओ आपस से भिड़ते पैन हो वेखो रिवर्स भिड़ते पैन आपस से जड़ा हार जीत होनी हो तो मुकदना चाहनी ते ओ पढ़ के मैं तक पढ़ना थिंक पे करना वीडियो लेने शकता वीडियो अच्छी लगी साडी वीडियो अच्छी लगी साडे चैनल नु रो सब्सक्राइब करना शेयर करना लाइक करना वाला मैं इंशाल्लाह नई वीडियो ना तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।